अरे अरे, रेड और ग्रीन ग्रीन कार, एक चिंटू की और एक मिंटू की। लेकिन ये क्या, यहाँ पे ये ऊपर से ग्रीन और नीचे से ब्लैक। वाह कितनी सुंदर है। अरे अरे, पीछे रेड तो देखो कितनी सुंदर कार है। वाह, यहाँ पे तो व्हाइट कलर की एम्बुलेंस भी है। अरे ये क्या है? ओ ओ ओ ओ वाह, अरे ये तो आर्मी टैंक है। अरे कितना सुंदर है। अरे अरे, इसे भी लाइन में लगाते हैं। चलो आर्मी टैंक, तुम भी एम्बुलेंस के पीछे हो जाओ। अरे यहाँ पे ये क्या है, ब्लैक ब्लैक। ओ ओ वाह, ये तो कलरफुल बहुत ही सुंदर वाला टैंक है। चलो चलो, इसे भी इसके पीछे लगाते हैं। बहुत ही सुंदर लग रहा है। अरे अरे, यहाँ पे ये क्या है? अरे ये तो इसका भाई है, ग्रीन कलर टैंक, उसके जैसा रेड कलर टैंक, और इसके अंदर लॉयन, डेंजरस। और ये क्या? अरे ये तो ट्रैक्टर है। कितने सुंदर टॉयज हैं। चलो इसको इसके पीछे रख देते हैं। वाह, लेकिन ये लेके कौन आया? अरे अरे अरे, ये तो सुपर कार है। वाह कितनी सुंदर है। अरे अरे, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया? ओ ओ ओ वाह, ये तो अटक गई। लगता है इसमें पेट्रोल नहीं है। अरे वाह सुपर। ओ ये ब्लैक ब्लैक, ये क्या है? अरे ये ब्लैक कलर क्या है? ये तो ऊपर से ग्रीन है, और ये तो रेंजर कार है। ओ वाह, ये ब्लू और ये ग्रीन। हुर्रे, ये तो दोनों एक जैसी है। अरे अरे, ये क्या? ओ वाह, येलो कलर जीप, कितनी सुंदर है। आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलो चलो और देखते हैं। ओ वाह, अरे अरे, ये क्या, ये क्या? ओ ओ वाह, ये तो बुलडोजर है। अरे देखो देखो, इससे मिट्टी उठाते हैं। अरे येलो कलर बुलडोजर, ब्लैक कलर टायर। चलो चलो, इसे भी इसके पीछे रख देते हैं। ओ वाह, येलो येलो येलो, येलो कलर का ट्रैक्टर, बुलडोजर, जीप, और वो तो देखो रेड एंड ग्रीन। अरे एक और है यहाँ पे, ये क्या? OMG, ये तो टूट गया। ओ नो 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 नो। चलो इसे अच्छे से सेट करते हैं। हाँ देखो देखो कितना सुंदर है। चलो इसे भी येलो कलर की लाइन में लगा देते हैं। ओ वाह, देखो कितने सुंदर लग रहे हैं। लेकिन आज चिंटू मिंटू नहीं नजर आ रहे। अरे ये तो चिंटू मिंटू का स्कूटर है, लेकिन चिंटू मिंटू कहाँ चले गए? लगता है चिंटू मिंटू स्कूल गए हैं। चलो कोई बात नहीं। चलो चिंटू मिंटू जब स्कूल से आएंगे तब हम मार्केट चलेंगे शॉपिंग करने। वाह, और जब चिंटू मिंटू इतने सारे टॉयज देखेंगे वो तो हैप्पी हैप्पी हो जाएंगे। आप भी हो गए हैप्पी हैप्पी? तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वाह, जेसीबी, एम्बुलेंस, रेड कलर कार, ग्रीन कलर कार, एंड ये देखो येलो कलर बुलडोजर। वाह, अरे यहाँ पर तो ट्रैफिक लग गया। अरे अरे, चलो इसे साइड में करते हैं। कितना सुंदर है। वाह, कल चिंटू मिंटू का बर्थडे है, तो कल हम करेंगे चिंटू मिंटू का बर्थडे सेलिब्रेट।